अरे भैया लाइट ठीक कर दो ना, ये मेरे अंदर तार डालकर मेरा करंट खींच लेंगे। हेलो सर, मैं बिजली विभाग की ये हर मिनट पर लप्पा मार कर लाइट काट ले रहा है, क्या बात इकट्ठी नहीं हो रही है तुझसे? सर देखिए, हम लाइट इसलिए काटते हैं क्योंकि अगर ज्यादा देर लाइट रहती तो आवाज तारे ज्यादा गर्म पड़ जमकर आवाज जाती दी। हैं। जब तारे गर्म पड़ रही है तो तू बिजली ठंडे पानी से क्यों नहीं बना रहा है? अरे पागल आदमी, तारों पे लोड ज्यादा है इसलिए लाइट कट रही है। जब गीली लाइट भेज दोगे तो लोड तो होएगा ही। हम कह रहे हैं भैया तुम 2 मिनट सुखाए लो। दत्ते, तेरे अब्बा का कच्छा नहीं है जो सुखा के भेज दो। और पहले तो तू ये बता, तूने अपना बिल जमा करा? लो, टूटी फूटी लाइट का कौन जमा कर रिया? टूटी फूटी? और जैसे ये झटके मार रही है, इसे बनाने से पहले इसमें 2 बूंद पोलियो की डाल ले करो। अरे तेरा दिमाग तो ठीक है। जिस हिसाब से तुम लाइट के झटके मार रहे हो, मेरा पंखा कंफ्यूज हो गया, ये दोपहर से उल्टा चल रहा। तो इसमें हमारी गलती थोड़ी। पापा, पंखे में से खाली गुनगुन की आवाज आ रही है। ले तुम्हारी लाइट ने पंखा पागल ही कर दिया।